कर्जा लेकर किसान के एक बेटे ने खेत में तरबूज की फसल की थी। फसल भी बहुत अच्छी हुई थी, काफी ज्यादा मात्रा में तरबूज लगे थे। किसान के बेटे ने सोचा था कि इस बार फसल अच्छी हुई है, इनके पैसे से बहन की शादी करूंगा और माँ का ख्याल रखूंगा। लेकिन कुदरत के आगे किसी की नहीं चलती। अचानक एक दिन तेज बारिश होती है और सारी फसल बर्बाद हो जाती है। भाई के सभी सपने अधूरे रह जाते हैं। फसल को पूरी तरह से बर्बाद हुआ देखकर यह भाई खेत में ही मायूस होकर रोने लग जाता है। आप इस भाई के लिए क्या कहना चाहते हैं, हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।